देख रहे हैं लिज़म टाइम्स। मुख्य खबरों में जाने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। दिलीप घोष ने ममता बनर्जी पर बातों से हमला किया, कहा ममता बनर्जी एक अज्ञानी मुख्यमंत्री है। दुर्गापुर में 10-12 ताजा बम बरामद किए गए। आसनसोल के 43 नंबर वार्ड में 100 लोग भाजपा में शामिल हुए। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने मुख्यमंत्री पर बातों से हमला किया, कहा कि ममता बनर्जी एक अज्ञानी मुख्यमंत्री है। ममता बनर्जी को अभियान से हटाया जाना चाहिए। जिस तरह से मुख्यमंत्री तनाव फैला रही है, सांप्रदायिकता की बात कर रहे हैं, मूल चुनाव को बाधित करने की कोशिश कर रही है, यह राज्य के चुनावों को प्रभावित कर सकता है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने कहा, मैंने ये मांग की और आयोग से अपील की। इसके आधार पर आयोग ने ममता बनर्जी की पदोन्नति पर 24 घंटे के लिए रोक लगा दी है। दिलीप घोष की आगे की मांग थी कि पूरे चुनाव से ममता बनर्जी को हटाने की मांग करके आयोग का ध्यान आकर्षित किया जाए। আমি ডিমান্ড করেছিলাম ওনাকে প্রচার থেকে আলাদা করা হোক। উনি যেভাবে উত্তেজনা ছড়াচ্ছেন, সাম্প্রদায়িক কথা বলছেন, নির্বাচনটাকে বিঘ্নিত করার চেষ্টা করছেন, আর সেটা নির্বাচন কমিশনের কাছে আমরা লিখিত আবেদনও করেছিলাম। তারা তার সমস্ত তথ্য দেখে এটা নির্ণয় করেছেন যে মমতা ব্যানার্জি যদি প্রচার করেন উত্তেজনা বাড়বে, তাকে 24 ঘন্টার জন্য আটকানো হয়েছে। আমি তো বলেছিলাম পুরো নির্বাচন থেকে তাকে আলাদা করা উচিত। একজন মুখ্যমন্ত্রী এই ধরনের দায়িত্বজ্ঞানহীন কথাবার্তা বলে সমাজে উত্তেজনা ছড়াচ্ছেন, নির্বাচন কমিশনকে অ্যাটাক করছেন, সেন্ট্রাল ফোর্সকে অ্যাটাক করছেন, ইভিএমকে অ্যাটাক করছেন, যেটা নিয়ে জিতে এসছেন, আজ যেহেতু হেরে যাচ্ছেন তিনি উল্টো করছেন, মানুষকে খেপিয়ে দিচ্ছেন। এই যে 4-5 জন লোক মারা গেছে, তার সম্পূর্ণ দায়িত্ব ওনার। একজন দায়িত্বজ্ঞানহীন মুখ্যমন্ত্রী, তার তো ক্ষমতায় থাকা একদিন অধিকার, তার রিজাইন করা উচিত। কিন্তু দুঃখের বিষয় যেটা, তিনি নির্বাচন কমিশনের এই সিদ্ধান্তের বিরুদ্ধে রাস্তায় বসে পড়ছেন, সুপ্রিম কোর্টের বিরুদ্ধে রাস্তায় বসে পড়েন। তো সুপ্রিম কোর্ট, ইলেকশন কমিশন, সংবিধান কিছুই মানবেন না। কেন্দ্রে পার্লামেন্টে আইন পাস হলে তার বিরুদ্ধে আন্দোলন করে রাস্তায় নেমে পড়েন। কি মুখ্যমন্ত্রী নাকি রাস্তার মানুষ? এর আগে এরকম ঘটনা অনেক হয়েছে, আমাদের নেতাদেরকেও সেন্সার করেছে। পূজনীয় যোগীজিকে একদিনের জন্য সেন্সার করেছিল, উত্তরপ্রদেশের সেন্সার করেছিল ওখানে। আর আমাদের ইয়ে আসামের যে উপমুখ্যমন্ত্রী, তাকেও করেছিল। আমরা তো রাস্তায় নামিনি, আমরা তো ইলেকশন কমিশনের বিরোধিতা করিনি। হিমন্ত বিশ্ব শর্মার মতো নেতা আর যোগীজির মতো নেতাকেও সাসপেন্ড করেছিল, ওরা সেন্সার করেছিল। আমরা নির্বাচনের কমিশনের সিদ্ধান্তকে মেনে নিয়েছিলাম। আমরা গণতান্ত্রিক পার্টি, যারা কোনোদিন গণতান্ত্রিক গণতন্ত্র আর সংবিধান মানেনি তারা অগণতান্ত্রিকভাবে জিততে চেয়েছিল, নির্বাচন কমিশন আটকেছে। দুর্গাপুর নগর নিগম কে ওয়ার্ড নম্বর 12 কে কান্দেশ্বর গাঁও মে এক তালাব কে কিনারে 3 ড্রাম মে রখে 10-12 তাজা বম বরামদ হুয়ে। মঙ্গলবার সুবহ দুর্গাপুর নগর নিগম কে ওয়ার্ড নম্বর 12 কে কান্দেশ্বর গাঁও মে এক তালাব কে কিনারে 3 ড্রাম মে রখে 10-12 তাজা বম বরামদ কিয়ে গয়ে। দুর্গাপুর থানে কো সূচনা দি, পুলিস আর বম দস্তে কে সদস্য ঘটনাস্থল পর গয়ে और बम से भरे 3 के ड्रम को बरामद किया। 26 अप्रैल को जिला चुनाव, एक तालाब से बम बरामद होने के बाद क्षेत्र में तनाव बढ़ गया है। এখানে এসে দেখেছি, আমরা এই মাঠ থেকে এসেছি, এসে দেখছি ট্রেনের মধ্যে বোম আছে, আমরা ভয় আছি, তার জন্য পুলিশকে ডাকা হয়েছে। পুলিশ আসছে? হ্যাঁ, পুলিশ আসছে। কিভাবে এই বোম এলো কিছু জানা গেছে? না, বলতে পারবো না। কি বোম রয়েছে কিছু দেখা গেছে? না, দেখছি, আমরা তো কাছে যাই নাই। সামনে কি দেখা যাচ্ছে এখান থেকে? এখান থেকে তো শুনছি নাকি বোম আছে। কিসের মধ্যে রয়েছে? টিনের মধ্যে, একটা রঙের টিনের মধ্যে। কতগুলো আছে কিছু জানা গেছে? না, বলতে পারবো না কটা আছে। আতঙ্কে আছে? আতঙ্কে তো আছে। আপনার নাম? আমার নাম শেখ শুকুর।
আমি ওই ধারে ছাগল নিয়ে এসেছিলাম, দেখছি এধারে লোকজন আছে তাই দেখে এলাম। কি শুনলেন, কি দেখছি? দেখছি দেখে ও ট্রেনের মধ্যে বোম ভরা আছে বলছে, আমি তো যাইনি, সবাই বলছে তাই শুনছি। তো আপনি তো এখানে ছাগল টাগল ছড়ান, চড়িয়ে বেড়ান, তো এখানে এই জন্য আমি থাকি না, আমি থাকি ওই সাইডটায়, মাঠে থাকি আমি। আতঙ্ক লাগছে না বোম শুনে? হ্যাঁ আতঙ্ক মানে বিশাল আতঙ্ক লাগছে। সামনে নির্বাচন আছে, আপনি তো একটা ভোটার, আপনার ভয় লাগছে না? ভোট দিতে ভয় লাগবে না? একটা বিশাল ভয় ভয় একটা চিন্তা, এরকম আতঙ্ক হচ্ছে না যে কিভাবে ভোট হবে এবছর? ভোট নিয়ে কোনো আতঙ্ক লাগছে? কে বা কার রাখলো কি জানি। এটা কি মনে করছেন যে নির্বাচনের সময়, নির্বাচনের সময় কি ভোট ঝামেলা হবে? কি করে বলবো এখন, সেটা এখন তো সেটা কিছু বলা যাবে না। না पश्चिम बर्धमान जिले के 43 नंबर वार्ड में भाजपा कार्यकर्ता राहुल कुमार, आशा शर्मा, मदन चौबे सहित कई कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में 100 लोग भाजपा में शामिल हुए। मौजूद हूँ, आप देख सकते हैं। लाल नौ वार्ड है क्या हमारा? 9 विधानसभा जीतेगा, क्योंकि मैं जिला की उपाध्यक्ष हूँ, उसके नाते मैं चाहूँगी कि हमारा 9 विधानसभा जीते, और जीत भी रहा है, और खास करके हमारा उत्तर विधानसभा जो है भारी बहुमत से जीत रहा है। इसलिए जीत रहा है क्योंकि जो सपना यहाँ पर 10 साल पहले जो दिखाया था बालाघाट के जिले, आज तक क्या किया उन्होंने? हमेशा बोलते हैं मैं विकास की गंगा बहाया हूँ। मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि विकास की गंगा छोड़ ही दीजिए आप, अगर पानी के लिए अगर विकास की नदी ही बहा देते तो हमारी जनता को तकलीफ नहीं होता। आज ही मैं अपने वार्ड में पानी की समस्या थी, 2-3 जगह पर ऐसा ही पानी की समस्या थी, जैसे आपका एम्बुलेंस थाना रोड। ये एक परिवर्तन का चुनाव है, आतंक के खिलाफ का चुनाव है, अत्याचार के खिलाफ का चुनाव है, अनाचार के खिलाफ का चुनाव है, और ये मूलतः परिवर्तन का चुनाव है। 2 तारीख को बंगाल में परिवर्तन होने जा रहा है। अच्छा, आज कितने समर्थक बीजेपी में शामिल हुए? आज हमारे कब 100 समर्थक, 2 लोगों के नेतृत्व में, यहाँ के आसनसोल मंडल अध्यक्ष के नेतृत्व में, सुदीप चौधरी के नेतृत्व में, हम लोगों के तत्वाधान में, गुरु जी के तत्वाधान में, आशा जी के तत्वाधान में लोगों ने ज्वाइन किया। मोदी जी के काम को देखते हुए, भाजपा के काम को देखते हुए, विकास का काम को देखते हुए लोग भाजपा के साथ जुड़ते जा रहे हैं। अच्छा, दूसरे दल के समर्थक बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है? मोदी जी के विकास का काम को देखते हुए, भाजपा की विचारधारा को देखते हुए, और तुष्टिकरण नीति के खिलाफ। अभी एक सवाल मैं सोच रहा था कि इतने लोग दूसरी पार्टी के लोग हमारे भारतीय जनता पार्टी में क्यों शामिल, पार्टी में क्यों शामिल? देखिए, इसका एक ही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी जो बीजेपी है वो भारतीयों की जनता की पार्टी है, ये तोलाबाद सरकार की पार्टी नहीं है, और यहाँ पे कोई सिंडिकेट राज नहीं है। आज अगर आपको विकास करना है तो आपको रोजगार चाहिए। यहाँ जो हमारी जो टीएमसी तृणमूल कांग्रेस की सरकार है, ये जो बार बार नाच रहे हैं, गा रहे हैं खेला होबे खेला होबे, बीजेपी का नारा है विकास होबे। तो विकास करने के लिए 2 तारीख को हमारी सरकार आ रही है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, और विकास आप देखेंगे कि कैसे विकास हो रहा है। इस समय कोरोना का हाथ ईडी कार्यालय में है। खबर है कि ईडी के 4 अधिकारी कोरोना संक्रमित हैं। उन्हें कई जांच के लिए देश के एक छोर से दूसरे छोर तक दौड़ना पड़ता है। जैसे ही कोरोना की घटना बढ़ रही है, कार्यालय में 25 लोगों की कोविड का परीक्षण किया गया। यह पाया गया कि 4 लोग कोविड संक्रमित है। जैसे ही ईडी कार्यालय में 4 अधिकारियों के कोरोना हमले की खबर फैली, अफवाहों पर ध्यान दिया जा सकता था। सभी को होम क्वारंटाइन में रहने के निर्देश दिए गए। टेक्नो सिटी के अमराहाटी में बस में बैठे कुछ यात्रियों के जय श्री राम बोलने पर टीएमसी कार्यकर्ताओं ने पिटाई कर दी। बस को रोकने और जय श्री राम के कहने पर उसकी पिटाई करने के आरोप में टेक्नो सिटी के अमराहाटी में कुछ दुष्कृति बस पर चढ़ गए और बस में बैठे यात्रियों के जय श्री राम बोलने पर उनकी पिटाई कर दी।
तृणमूल के लोग आए और कुछ लोगों को पीटा। पत्थरघट्टा क्षेत्र में मंगलवार को निवासियों ने विरोध में रूट 211 को अवरुद्ध कर दिया। टेक्नो सिटी पुलिस मौके पर आई। प्रदर्शनकारियों ने कार्रवाई करने का वादा करने के बाद नाकाबंदी हटा ली। टेक्नो सिटी पुलिस पूरी घटना की जांच कर रही है। কালকে আমরা ওই বাঘভর্তি লোক যাচ্ছিলাম, কন্ট্রাক্টরের সঙ্গে আমাদের মুখ কাটাকাটি হয়েছে। কন্ট্রাক্টর ওই কমরাডি পার্টি অফিসের সামনে দাঁড় করিয়ে আমাদেরকে পার্টি অফিসের টিএমসির লোকরা মেরে আমাদেরকে এইসব উদ্ধার কেন মারধর করে কেন মারধর করে কেন আমরা জয়শ্রীরাম বলেছিলাম আর ওদের লোক ওর জন্য ওরা মেরে আমাদেরকে এইসব কজনকে মারধর করেছে দুজনকে, একজনের পায়ে মেরেছে আর আমার সব গলা ফলা জামা ফামা ছিঁড়ে দিয়েছে, উদ্ধারি ছিঁড়ে দিয়েছিল। আজকে তোমরা কি করছো এখানে? আজকে আমরা এখানে পথ অবরোধ করেছি ওই ড্রাইভারকে আর খালাসিকে আমাদের। উত্তর চব্বিশ পরগনা কি গরুলিয়া নগর পালিকা কে এক ব্যবসায়ী কে ঘর পর उपद्रवियों के एक समूह ने बड़े पैमाने पर बम विस्फोट किया। उत्तर 24 परगना के गरुलिया नगर पालिका के भारत आवास क्षेत्र में कल रात एक व्यवसायी के घर पर उपद्रवियों के एक समूह ने बड़े पैमाने पर बम विस्फोट किया। यह इस समय अज्ञात है कि वह पद छोड़ने के बाद क्या करेंगे। वह व्यापारी गौरंगा दास के आरोप में पीछे हटने के कारण को समझा नहीं सका और बदमाशों ने उनके घर पर हमला किया। कमराहाटी विधानसभा के हरिचरण चटर्जी पाड़ा में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार राजू बनर्जी के पोस्टर पर कुछ दुष्कृतियों ने काली पोत दी। उत्तर 24 परगना के कमराहाटी इलाका राजनीतिक अजगरता से गरमाया। कमराहाटी विधानसभा के हरिचरण चटर्जी पाड़ा में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार राजू बनर्जी के प्रचार अभियान में शामिल हुए और ममता बनर्जी के चेहरे पर राजू बनर्जी की तस्वीर अंकित की गई। भाजपा का आरोप है कि तृणमूल उपद्रवियों ने इस घटना का कारण बनाया। तृणमूल ने इस घटना पर प्रतिक्रिया नहीं दी। आज के लिए बस इतना ही। कल इसी समय इसी चैनल पर फिर हाजिर होंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए लिजम टाइम्स। धन्यवाद।